Second time we met after Ladakh. And that too in cold. Yeah. And we met in Ladakh, it was minus 30. Yes. 30. Now here in Patri, it is not that much chilling cold, but it is cold here. That is a common point, common I think. Point. Whenever we meet. We are meeting in cold. इस जगह के बारे में कुछ बताओ, दूधपत्री क्या है? दूधपत्री इज अ फेमस हेल्थ रिजॉर्ट, वन ऑफ द फेमस हेल्थ रिजॉर्ट इन कश्मीर, एंड टूरिज्म डिपार्टमेंट हैज डेवलप्ड इट सिंस 5 years. And it is now under the control and administration of Doodhpatri Development Authority. Basically, the main economy of the, not main, but one of the important economy of the J&K is the tourism sector. So the government is always trying to improve this sector, to facilitate this sector by basic amenities to the tourists so that this sector can flourish more and more. आपने काफ़ी सारे SDM देखा है जो इंडिया के डिफरेंट डिफरेंट पेट्स में पोस्टेड है. अगर मैं कश्मीर की बात करूँ तो क्या लगता है कि उनसे और आप लोगों में क्या डिफरेंशिएट है SDM के रोल में? डिफरेंशिएट कुछ नहीं है, बट जो हमारा वर्किंग तो बेसिक जो पर्पज़ है, जो the creation of the system. The paramount consideration of the system is for the welfare of general public, for the welfare of society. So it remains the basic purpose jo hai wo same hai. But the work may be different from one city to another city and one region to another region. But the purpose ek hi hai. Kuch examples do, kaise differentiate hai? Suppose I as an SDM of the subdivision, this Doodhpatri falls in subdivision Khan Sahib district Badgam. Srinagar se kitna kilometer dur hai? It is almost 40 kilometers from main Srinagar. It is an adjacent district of the capital city of Srinagar. Very famous for its rich culture, like crafts, tourism, and other things. So, you were asking me ki what is the difference. Difference is nothing different. मतलब difference कुछ भी नहीं है. Basic purpose यही है कि लोगों को serve करना है. वो यहाँ हो, पंजाब में हो, केरला में हो, गोवा में हो, anywhere in the country, purpose एक ही है कि लोगों को serve करना है. बट हेयर हमें कौन से पावर्स वेस्ट है, इट मे बी डिफरेंट. आई कैन नॉट मतलब डिस्क्राइब. मैं ये नहीं बोल सकता हूँ कि स्पेसिफिकली कौन कौन से डिफरेंसेस है, बट पर्पस तो एक ही है. एज ए सब डिविजनल हेड आई हैव टू मॉनिटर एवरी फंक्शन ऑफ द सब डिविजन. जो भी सब कुछ यहाँ हो रहा है तो वो देखना पड़ता है. Right from this development to this all this functioning of the departments. आपने सर्व की बात किया, जो द मेन फैक्टर ऑफ ब्यूरोक्रेसी है टू सर्व द पीपल, सर्व द पीपल ऑफ द नेशन. इसमें मुझे एक चीज़ लगता है कि वो इंसान के जितने भी सिस्टमेटिक कैरेक्टर्स हैं वो तो ज़रूरी है साइड बाई साइड. दैट पर्सन हैज़ टू बी न्यूट्रल, देन ओनली ही कैन सर्व बेटर when he is posted. इसको मैं कनेक्ट करूँगा एक चीज़ से. आई स्टिल रिमेंबर लास्ट टाइम हम जब लद्दाख में मिले थे, दैट डे इट वॉज स्नोफॉल एंड द टेम्परेचर वॉज -31 degrees. यू कम फ्रॉम मुस्लिम बैकग्राउंड. एग्जैक्टली. यू आर द पर्सन हु टोक मी टू द गुरुद्वारा पत्थर साहिब. राइट. मुझे कहीं आपको वो बैरियर फील नहीं हुआ आपसे बात करते हुए. आज तक जितने बार भी हम बात किए कभी हमने धर्म की बात नहीं किया. राइट. ये क्या कहाँ से मिला? Basically, when you are holding any position and you are holding it as an impartial,
I am acting as a judge in my office. I am acting as a sub-registrar in my office. I am acting as a administrator. But when a person comes to me and उसका ये नहीं होता है कि that I am going to a Hindu sub SDM, I am going to a Muslim SDM. एंड यहाँ एक ही बात है, वो है कि मैं SDM के पास जा रहा हूँ. बिल्कुल. एंड द SDM must be impartial towards their towards his public, irrespect of creed, caste, sex, religion, all this. He is the servant of public and he has to serve it with his all conscious and with his all this dedication. And one should be impartial while delivering the services to public. And this is the inner conscience. This must be, rather, I must say, it must be an inner conscience to a public servant. Okay. We should try the Kashmiri dishes. This is Kashmiri cuisine. Okay. This is rista and methi, the basic main Kashmiri cousin. Okay. Wazwan. So surely we'll taste it. And hope, I hope. Definitely. क्योंकि इस खाने के साथ प्यार मोहब्बत भी जुड़ा हुआ है. तो फेवरेट डिश क्या है आपके? I am both veg and non-veg. It depends. Fortunately, आज हमारा यहाँ शादियों का सीजन चल रहा है. आज मैं वेज फेवरेट है मेरा आज. क्यों ऐसे? बिकॉज बहुत दिनों से मैं शादी वगैरह पे गया हूँ. अच्छा. तो हम दावत बहुत अटेंड की हैं, तो वहाँ ये वाजवान वगैरह बहुत दिनों से खा रहा हूँ. तो आज मेरा फेवरेट वेज है. डिटॉक्स. हाँ. जब वो सीजन ये खत्म होगा, ऑब्वियसली फिर मूड आता है नॉन वेज खाने का. तो ये एज सच तो कोई स्पेसिफिक फेवरेट नहीं है, बट स्टिल रिश्ता इज माई फेवरेट एंड तबक मास. अच्छा. मैं आपने ये रिश्ते की बात करी, रिश्ता चलो रिश्ते पे आते हैं. जैसे मुझे कहीं ना कहीं, मैंने जैसे आपको उसके पहले ही बोल रहा था, आपकी एक बहुत अच्छी चीज़ मुझे लगा जो मैं सीखना चाहता हूँ आपसे. मैं लास्ट टाइम भी बताया था, लहजा और बात करने की तरीका, जिस हिसाब से आप वो वर्ड्स को थ्रो करते हो, आई थिंक दैट्स समथिंग गॉड गिफ्टेड. सॉफ्टली, मुलायम से. एंड आपने रिश्ता की जिक्र किया, मैं रिश्ते पे आता हूँ. मुझे लगता है कि इतने ऑफिसर्स के साथ मिलने के बाद भी लकीली मुझे किसी ने वो फील नहीं करवाया, मुझे भी नहीं लगता. इज इट बटरिंग और नहीं? बट ठीक है, इसकी मेरे को ना वो घर वाला चीज महसूस करवाया हर ऑफिसर ने. कभी वो आउट स्ट्रेंजर्स एंड वो कभी करवाया नहीं मेरे को. दैट्स द रीजन मैं ओपन अप होता हूँ. जैसे आपको मैं देखता हूँ, कभी आपके अंदर वो ईगो वाला पार्ट नहीं है. वो जो होते हैं ना कभी कभी, यू नो, मैं तो SDM हूँ, मैं ये हूँ, वो वाला पार्ट आप में नहीं है. ठीक है, ये रीज़न क्यों है? क्योंकि आपकी पैदाइश वैसे हुआ है कि आपने कुछ देखा है उसके लिए ये हुआ है? बेसिकली इट मे बी नेचुरल. हाँ. तो वन थिंग इज देयर कि बेसिकली इन दिस सोसाइटी देयर आर ब्लेंड ऑफ थिंग्स. मतलब एवरी पर्सन हैज इट्स ओन असाइनमेंट. सपोज अ ड्राइवर इज हेयर और chef is here, cook, or any other person. हर एक को अलग अलग असाइनमेंट होता है. तो वो किस तरह से अपना असाइनमेंट निभाता है, जितनी ऑनेस्टी के साथ वो अपना असाइनमेंट को डिलीवर करेगा, उतना ही उसकी क्वालिटी अच्छी नज़र आती है. इट मे बी सम अदर प्रोफेशनल, लॉयर, कारपेंटर, मैसन, कोई और है. जितनी ईमानदारी और ऑनेस्टी के साथ वो अपने प्रोफेशन को अंजाम देगा, उतना ही वो अच्छा बंदा नज़र आएगा. तो मैं मेरा असाइनमेंट ये है
तो मुझे भी ये अपना जो असाइनमेंट है एक मतलब ये नहीं समझना कि दैट आई एम डिफरेंट फ्रॉम अदर पीपल्स, जैसे उनका असाइनमेंट है वैसा मेरा भी एक असाइनमेंट है, आई एम नॉट डिफरेंट फ्रॉम देम, मैं उनसे कोई अलग नहीं हूँ। हाँ, फ़र्क इतना है उनको कुछ और काम मिला है, मुझे कुछ और काम मिला है, और मैं यही सोच के चलता हूँ कि मैं इनसे बड़ा नहीं हूँ, ये किसी तरीके से सोसाइटी को दे रहे हैं, किसी तरीके से कैसे पब्लिक की मतलब सर्विसेज कर रहे हैं, पब्लिक को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं, और मैं इस तरीके से पब्लिक का काम कर रहा हूं। बात तो एक ही है, तो यही सोच के मैं चलता हूं, मे बी इट मे बी द रीज़न कि मुझे डिफरेंट नहीं लग रहा है अपने आप को कि मैं किसी से डिफरेंट हूँ। मैं भी अपने असाइनमेंट को कोशिश कर रहा हूं कि मैं ऑनेस्टी और डेडिकेशन के साथ ये डिलीवर। आपने बेसिकली इमोशंस की बात करी है, लोगों को इमोशन समझना, आप उस हिसाब से आप किसी को जज करते हो या देखते हो, बट आपको ये ना लगता कि ये एक पॉइंट ऑफ क्लैश भी होता है आपको ये ना बैलेंसिंग ऑफ पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ, क्योंकि बीइंग एन एसडीएम कभी कभार आप लोग को हर्ष बढ़ना पड़ता है, यू नीड टू टेक दैट यू नो ग्रिप ऑफ अ हॉर्स व्हेन यू आर सिटिंग इन द हॉर्स, तो लेना पड़ता है। हाउ इज इट एग्जैक्टली, दिस इज वेरी वेरी डिफिकल्ट टास्क, we have to work within the ambit of rules. That is the main difference between me and other professional. I have to work within the ambit of rules. तो क्या है कि sometimes जहाँ मुझे लगता है कि emotion is involved है but it is not covered within the rules. तो we try to मतलब every officer मतलब कोशिश यही होती है कि ये जो इशू है इट मे बी रिजॉल्व थ्रू एमिकेबली, अगर कुछ ऐसा होगा, अगर नहीं तो वी आर ट्राइंग टू सॉल्व और रिजॉल्व द इशू, बट अल्टीमेटली और लीनिएंट व्यू वेयर द डिस्क्रिशन लाइज, तो वी आर यूजिंग द डिस्क्रिशनरी पावर्स जस्ट टू ओवरकम दीज इमोशंस, इफ नॉट तो विन विन प्रोसेस। अल्टीमेटली यही है कि एक जो यहाँ इमोशन इन्वॉल्व होते हैं कि ये मसला जो है, ये जो प्रॉब्लम है, ये सॉल्व हो जाए, मतलब वी आर ट्राइंग इट मतलब मैक्सिमम, मतलब अप टू मैक्सिमम हम कोशिश करते हैं कि ये रिजॉल्व हो जाए आइदर एमिकेबली और विन विन प्रोसेस और यूजिंग द डिस्क्रिशनरी पावर्स जस्ट टू ओवरकम दीज इमोशंस। बीइंग ए ह्यूमन मतलब नोबडी कैन से दैट आई हैव टू हार्ड एंड फास्ट रूल्स मस्ट बी मस्ट शैल अप्लाई हियर एंड इमोशंस की कदर नहीं करते, तो वो हर एक ह्यूमन बीइंग तो ही है, दिल कहीं ना कहीं दिल में ये मतलब लगता है, अंदर चुभता ही है कि ये इमोशंस इन्वॉल्व है, रिजॉल्व होना ही चाहिए। वो आपको लगता है कि ये जो ब्यूरोक्रेसी का हम ये शोर मतलब ग्लैमर और पावर्स ये सब देखते, ये एक जो पॉइंट है ये हर ऑफिसर जूझता है और ये दिखाई नहीं जाता कभी मीडिया में कि यू नो टैकलिंग सो मेनी इमोशंस, इमोशंस को हैंडल करना, बट ये कहीं बताया नहीं जाता। वी कैन नॉट मेक इट पब्लिक दैट वी आर मतलब हम पब्लिक को ये दिखा नहीं सकते दैट वी आर अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ इमोशंस, बिकॉज इट पेव्स द वे फॉर अदर्स टू बिकम इमोशनल फेक समटाइम्स। Touch your weak points. Exactly. तो publicly हम ये नहीं कह सकते that we are emotional and on emotions we can help people. Publicly नहीं. And once in 2-3 years you get everything. You know who is fake and who is right. तो ये पता ही चलता है. After 2-3 सालों के experience के बाद ये पता ही चलता है कौन fake है कौन सही है. तो बिल्कुल face reading होती है फिर. आया ऑफिस में ये हो गया बोला तो खुद ही ऑटोमेटिकली मतलब इन 90% केसेस, मे बी देयर मे बी एक्सेप्शन, बट इन 90% केसेस बंदा पता ही चलता है कि बंदा कौन है और किस किस्म का है और इमोशंस सही हैं कि गलत हैं। बेसिकली ये तब होता है जब आप लोग स्टडी करना शुरू कर दे तो बिहाइंड द लेंस। एग्जैक्टली एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस मैटर्स। इसको मैं कनेक्ट करूंगा एक और चीज़ से, जैसे हम अभी शूट कर रहे हैं बहुत लोग देखेंगे तो उनको ये नहीं समझ आएगा, फ्रिकिंग कोल्ड वी स्टिल शूटिंग है ना, लाइट अरेंज करके कैसे गाड़ी के लाइट अरेंज, तो ये करना पड़ता है बहुत सारी चीज़ ना, एंड व्हेन यू प्लान टू डू समथिंग फिर आप पीछे नहीं मुड़ सकते हो। जैसे मेरा मन में था ये शॉट आज करना है भी कैसे भी है, इस चक्कर में आप खाने में भी लेट हो रहा है, खाने में भी ठंडा हो रहा है,
जब हम कश्मीर की बात करते हैं, अभी 2-3 दिन हो गया मैं यहाँ पे आ रहा हूँ, घूम रहा हूँ, आज आप किसी को मिलवाए थे, ही वॉज अ लोकल लाइट, मैं जानता नहीं था, उन्होंने अपने घर में ले गया, चाय पिलाया, घर दिखाया, मुझे कहीं ना कहीं महसूस नहीं हुआ कि मैं इस आदमी को आज से एटलीस्ट आधा घंटा पहले नहीं जानता था। जो हम देखते हैं वो एक अलग पिक्चर दिखाया जाता है, क्या लगता है आपको क्यों? नहीं, बेसिकली मैं टू बी ए गवर्नमेंट ऑफिशियल मैं ये कह रहा हूँ कि कभी कभी मतलब ये ना मतलब दिखने और देखने में कुछ मतलब फर्क होता है, दिखाया कुछ और जाता है, दिखता कुछ और है, तो उस मतलब उस पर दैट इज़ नॉट माय मैंडेट हियर। तो मैं यही कहूँगा कि ये जो हमारा यहाँ का ये है, जो यहाँ का माहौल है, आपको हॉस्पिटेबल लगेगा, बहुत बहुत ज़्यादा बहुत मेहमान नवाज लगेगा, और यहाँ के लोग बड़ा आपको मतलब अमन पसंद दिखेंगे और आपको वेलकम करेंगे हमेशा। और इसी सिलसिले में यहाँ आज इस टाइम आपके साथ बैठा हूँ, इस चिलिंग कोल्ड में, विदाउट वियरिंग ए फुल जैकेट लाइक यू, क्योंकि मैं इसके पीछे मेरा मकसद यही है कि आप मेरे इस कश्मीर को, मेरे इस दूध पथरी को आगे तक पहुँचाए, एक्सप्लोर करने की दावत दे लोगों को, ज़्यादा से ज़्यादा आए और हमारा जो टूरिज़्म सेक्टर है वो और ज़्यादा बढ़ जाए। तो ये भी एक मेरा गर्ज है। तो नो डाउट आप हमारे मेहमान हैं, मेहमान नवाजी का भी मौका दिया आपने हमें। तो यही मैं कहना चाहता हूँ कि आपको मेहमान नवाज लगेंगे यहाँ के लोग, आपको कोई ये नहीं फील होगा कि मैं किसी दूसरे स्टेट या किसी अजनबी शहर में हूँ या किसी अजनबी जगह पे, वो आपको फील नहीं होने देंगे और नहीं आपको लगेगा वो खुद ब खुद, अगर आप खुद ऑब्जर्व भी करेंगे। तो लोग बहुत ही अच्छे हैं और हाँ वो तो होती है ब्लैक शिप, कोई कोई वो यहाँ भी है, वहाँ भी है, इवन किसी और जगह भी होगा, तो दैट वो एक्सेप्शन जनरल रूल नहीं होता। बट तारिक साहब ये कैसा है, जैसे आप लोग ज़्यादातर स्टेट सर्विस से आते हो, बट स्टेट सर्विस को ऐसे नहीं लगता जैसे अब आपको लोग ज़्यादा चाहते हैं कि अरे आप तो हमारे कश्मीर को ये काम भी कर दो, ये काम भी नहीं, कर नहीं, दो नहीं, भाई साहब नहीं, मैंने आपको पहले भी बोला, इसे लद्दाख में भी बोला और यहाँ भी बोल रहा हूँ कि हमारे जो यूटी हमारे रियासत का जो एक अच्छा ये है, अच्छी बात ये है कि वो ये है कि आप कहाँ से भी हो, किस स्टेट से भी हो, किस जगह से भी हो, आप अच्छा काम करोगे लोगों के लिए एंड पीपल विल लव यू। कितने साल हो गए तारिक साहब सर्विस में? ऑलमोस्ट 12 इयर्स। ऐसा कुछ है जो मिस करते हो 12 साल में? हाँ ऑब्वियसली मेरे मतलब वो प्रोबेशन के दिन। क्यों? ट्रेनिंग, नो रेस्पॉन्सिबिलिटी। तो जितनी ज़्यादा जिम्मेवारियाँ होती है, जितनी ज़्यादा जिम्मेवारियाँ पड़ती है, उतना थोड़ा मतलब प्रेशराइज फील करता है और थोड़ी ये फील होता है कि ना कुछ मतलब कुछ ना कुछ हो जाए, डेवलप हो जाए, मतलब थोड़ा टेंशन डेवलप होता है। तो पहले प्रोबेशन में ऐसे ट्रेनिंग में प्रोबेशन में ऐसा फील हो रहा था नहीं, वी हैव टू लर्न थिंग्स, वी हैव टू ये, मतलब कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं था। तो वो मिस कर रहा हूँ, वो बहुत सारी चीज़ें मिस कर रहे हैं। तो नेक्स्ट दिन कभी हाँ कुछ कुछ ऐसे जगह है, कुछ ऐसे पोस्टिंग्स रही हैं जो मिस कर रहे हैं, जहाँ के लोग, जहाँ का स्टाफ, तो ऑब्वियसली वो मिस हो रहा है। कभी सोचते हो जब अकेला बैठे होते हो किस जगह से बिलोंग किए, किस किस डिस्ट्रिक्ट में काम किए? श्योरली जहाँ लोगों का प्यार मिला है ज़्यादा, जहाँ लोग अच्छे मिले हैं और जहाँ कुछ किया है वो लम्हे ज़रूर याद आते हैं। आपके साथ लद्दाख में रहे हैं तो वो भी याद आता है, काफ़ी मेमोरेबल है, मेमोरेबल है। हाँ वो तो मैं हर वक्त याद रखूँगा। लास्ट क्वेश्चन, क्या और आगे टारगेट है आपको अगले 5 साल में? मैं वो HR जैसे नहीं सवाल पूछ रहा हूँ, मतलब क्या देखते हो अपने आप में, क्या क्या चेंजेस, अगर आप आज अपने आप को देख रहे हो, क्या महसूस हो रहा है जब आप सर्विस में नहीं थे, वो तारिक जो सर्विस में नहीं थे, और इतने साल सर्विस में होने के बाद पर्सनल लेवल पे क्या क्या चेंजेस आए? ऑब्वियसली सबसे मैं पहले मैं यही कहूँगा, द हायर वी गो द कूलर वी फील। हाउ? बट अभी आपने प्रेशर की बात किया। कूलर इन द सेंस के जो
मतलब बिफोर 10 ईयर्स या बिफोर 5-6 साल बाद मतलब कोई कुछ बोलता था वो गुस्सा सा आना या इल फील करना इसने वो थोड़ा काम समय के साथ मतलब समय के साथ साथ वो ना पेशेंस आती है. कोई मतलब ऊंची आवाज़ में कहता था पहले, अगर कहता तो थोड़ा मतलब हर्ट सा होता था, अब नहीं, अब लगता है ना कुछ तो है इसी के अंदर, आई मस्ट अंडरस्टैंड. ये कैसे किया आपने? ये बहुत अच्छी एक पॉइंट आपने बोला, इतना आसान नहीं है जितना आसान आप कह रहे हो. ये मोल्ड कैसे किया आपने आप? मुझे लगता है कि 80% मतलब 70-80% लोगों में ये मतलब विद द पैसेज ऑफ टाइम ये नेचुरली होता है. मैंने ऑलरेडी बोला था हायर वी गो द कूलर वी फील. तो एंड एक्सपीरियंस गेन होने से अगर ये चीज़ें डेवलप नहीं होगी तो मुझे लगता है वो इम्प्रूव नहीं कर रहा है तो वो डिमोशन में जा रहा है, इम्प्रूव नहीं कर रहा है. अगर ये चीज़ें नहीं डेवलप कर रहे हैं आप कि किस तरह से मतलब पेशेंस को मेंटेन रखना है, पब्लिक को ट्रीट करना है, एक एप्लीकेंट को ट्रीट करना है, अगर ये आप सीखेंगे नहीं तो मुझे लग रहा है कि आपने सीखा नहीं कुछ, आपने खोया ही है कुछ. क्या बात है, क्या ब्यूटीफुली आपने समझा. बट जब ऐसे भी दिन होता है ना जब आपके कुछ भी चीज़ आपको साथ नहीं दे रहा है, कोशिश आप काफ़ी कर रहे हो बट वो हो नहीं पा रहा किसी रीज़न के वजह से, आप अंदर से टूट जाते हो. हम हर किसी को होता है, मेरे को भी होता है, कोई भी रैंडम आदमी को होता है, कोई बिजनेसमैन को होता है, एक्टर्स को होता है, किसी को होता है. आपका एस्केप रूट क्या है? कैसे आपने आपको मोल्ड करते हो, क्या चीज़ करते हो ताकि खुद को फिर ताज़ा महसूस हो, अपने आप को खुशी दिला सकते हो? पहले यही है कि जो आपके कॉम्पिटेंस में है, जो आपके लेवल पर हो सकता है, नेवर गिव अप, कभी छोड़ना नहीं है, ट्राई करना है, फेलियर हो सकते हैं, नेक्स्ट लेवल पे ट्राई करना है अगेन एंड अगेन. तो अगर आपकी कॉम्पिटेंस में है, अगर नहीं है कॉम्पिटेंस में तो आपको ज़्यादा ये नहीं हो फील हो रहा है कि हाँ आपकी जो कोशिश हो रही है कि मैंने अपने लेवल पे की है तो ये मेरी कॉम्पिटेंस में नहीं था, तो ऑब्वियसली उतना फील नहीं हो रहा है टूटने का जितना कि अपनी कॉम्पिटेंस में हो के फिर नहीं किया तो फिर बहुत ही हो रहा है. फिर एज अ जनरल रूल हम कह रहे हैं कि शायद खुदा की मर्जी नहीं. सही बात है. जितने भी लोग देख रहे हैं उनको क्या बताओगे, दूध पथरी क्यों आना चाहिए? बिल्कुल मेरा इलाका है और मैं इसको बढ़ावा देना चाह रहा था. चाह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आए और ये है जो ये नेचर है. कुछ लोकेशंस भी बताओ जब कोई घूमना चाहता है. एक्सप्लोर करो इस नेचर को, एक्सप्लोर करो. दूध पथरी आई यहाँ पे हमारी हैं, स्वचल पथरी हैं यहाँ पे हमारा है, यूसमर्ग है, तोस मैदान है, गुलमर्ग है, पहलगाम है, श्रीनगर में मुगल गार्डन्स है. मतलब कश्मीर इज़ फेमस फॉर इट्स टूरिस्ट डेस्टिनेशंस. तो आप आइए, खूब एंजॉय कीजिए, नेचर का लुत्फ उठाइए. और मेरा यही है कि जो एक ह्यूमन की वो जो इनर कॉन्शियस है, इनर कॉन्शियस जो है, ह्यूमन इनर कॉन्शियस जिसे हम कहेंगे, उस इनर ह्यूमन कॉन्शियस को लेके आइए और यहाँ से मैसेज आके दे के जाइए. बिल्कुल. एक क्वेश्चन ना मैं छूट गया था, मैं पूछ लेता हूँ वो, कि अब मैं भी एक छोटा सा टीम लीड करता हूँ, मैं भी सीख रहा हूँ. वो जो लीडरशिप की बात कर रहा है ना, लोग इतना आसान नहीं, ये मैं आप लोगों से सीखता हूँ. आप एक लीडर हो, एक लीडर इन द सेंस यू आर अ बॉस ऑफ अ ग्रुप लीडर. हाँ, डिस्ट्रिक्ट का एक, आपके अंडर बहुत सारे लोग हैं, तहसीलदार, सब डिविजन्स के बहुत सारे लोग हैं. कभी कभार आप किसी को डांट नहीं सकते हो, कभी कभार आप उसको मोल्ड करना पड़ता है, हर आदमी को उसके तरीके से मोल्ड करके काम को आगे ले जाना है. और आपके मकसद वही है कि मेरे जो काम है वो हो जाए. We have to get it. वो कैसे करते हो? वही मैंने बोला कि मुझसे कुछ ऑफिसर्स हैं यहाँ पे, सेक्टोरल ऑफिसर्स, जो मेरे एज से बहुत है, मुझसे ज़्यादा एज में है, कोई मुझसे छोटा है, कोई मतलब कंटेम्प्रेरी टू माई एज. तो ये बंदा आया, कोई ऑफिसर या कोई एम्प्लॉय, कोई ऑफिशियल, उसको देख के ही उसको मोल्ड करना पड़ता है. क्या आप पहले क्या कनेक्ट करते हो जब देखते हो किसी को? पहले उसकी एज फैक्टर भी ज़रूरी होता है.
फिर उसका वे ऑफ मतलब लिविंग वर्किंग क्या है, वे ऑफ वर्किंग क्या है, तो फिर उसी हिसाब से उसको मतलब कहीं ऐसे होता है किसी को ना वो रेस्पेक्टेबल वे में उसको जिसे हम इनेंडो कहेंगे, इनेंडो वे टाइप से उसको कहेंगे। तो समटाइम्स मेरा एक यहाँ पे एक सीनियर ऑफिसर है, उसकी बहुत सारे कंप्लेंट्स आए कि वो लेट ऑफिस में आया करते बिकॉज ऑफ दिस ट्रैफिक मेस ऑल समटाइम्स होता। तो आई कॉल्ड हिम इन माय ऑफिस, तो इट वाज 12 PM, तो मैंने जस्ट ऐसे वॉच को दिया एंड दैट वाज अ मैसेज टू हिम। तो उसको मैंने ऐसे ही मतलब मैंने ज़्यादा कुछ नहीं बोला एंड उसने मैसेज को लिया एंड उसने अपने जो ये है जो सॉर्ट ऑफ कंप्लेंट थी उसको उसने सुधारा, तो ही रेक्टिफाइड हिज एरर। तो ये वही बंदा देख के किसको किस तरह से मोल्ड करना है, किसको किस तरह से रेक्टिफाई करना है, तो एज़ पर हिज एज, एज़ पर हिज मतलब कैपेबिलिटी, उसका मतलब लेवल अप पोस्ट, उसको वैसे मुझे देख के क्या लगता है कहाँ मोल्ड करना चाहिए। नेक्स्ट टाइम हम बताएंगे, नेक्स्ट टाइम बताएंगे क्या आपको कहाँ पे मोल्ड करना है, एक्सेप्ट द फिटनेस थिंग दैट आई शुड लूज वेट, उसके अलावा क्योंकि आप काफी वेट लूज किया लास्ट टाइम जब हम मिले थे, उसके बाद आपने बेसिकली वहाँ पे हमारी थोड़ी सीडेंटरी लाइफ है, यहाँ पे मौका मिलता है फील्ड में जाने का और यहाँ पे मैं और सिटी यहाँ हेडक्वार्टर पे करता हूँ, तो सुबह 7 बजे से मतलब 7-8 बजे से ऑफिस जाने के टाइम तक 1-2 घंटे मिलते हैं एक्सरसाइज वगैरह के, वॉक शॉक करने का। तो वहाँ ऑफिस दूर जाना पड़ता था और सिडेंट्री लाइफ थी, तो दैट में भी द रीज़न, और यहाँ पे काम भी ज़्यादा ही है थोड़ा। तो What made you agree doing this podcast with me? What do you feel like? Though you know earlier, but then also I'm just for just it will be a feedback for myself. So where can I also learn? मैं यही कहूँगा कि मुझे बहुत खुशी हुई पहले भी आपसे, जब मैं पहली बार आपसे मिला, I feel like we have met so many years ago. जन्मों से हम जैसे वही मैं कह रहा हूँ कि आपका बात करने का तरीका जब नहीं, नहीं जी आपके सामने कुछ नहीं तो मुझे लग रहा था कि आप हम बहुत जन्मों से एक दूसरे को जानते हैं रियली आई फील मतलब कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा आपके साथ बात करने का, आपका आपने जो अपने थॉट्स शेयर किए तो उनकी मैं सराहना करता हूँ। तो और मेरा यही है इस टाइम कि आप आते रहिए और यहाँ से मैसेज लेते जा रहे लेते रहे और वहाँ से मैसेज आते रहे प्यार की मैसेजेस और प्यार मोहब्बत की मैसेज। थैंक यू सो मच, थैंक यू। ठंडा हो रहा है अब इसमें चलते हैं। श्योर श्योर प्लीज कट।